दोस्तों रक्षाबंधन के त्योहार पे ये बहन अपने भाई के घर राखी बांधने के लिए जाती है। दरवाजा खोलते ही इसकी भाभी सोचती है कि सिर्फ एक डब्बा उठा के लेके आ गई गरीब की तरह, और गरीब बहन को काफी ज्यादा नीचा दिखाती है। तभी वहाँ पे अमीर बहन भी आ जाती है जो अपने भाई के लिए काफी ज्यादा गिफ्ट लाई होती है। ये देखकर भाई की वाइफ बोलती है कि आपको क्या जरूरत थी इतने सारे सामान लाने की, दीदी को तो देख लो, आप भी उनकी तरह ही सामान लेके आ जाती, वैसे तो इन्हें हर बार की आदत हो गई है। तभी अमीर बहन कहती है, हाँ दीदी आप सही बोल रहे हो। और तभी अमीर बहन बोलती है कि भैया के लिए रक्षाबंधन तो सिर्फ एक बार आता है, मैं तो हर बार ही ये सामान लेके आऊंगी। और ये दोनों लोग मिलकर इस गरीब बहन को काफी ज्यादा नीचा दिखा रहे होते हैं। दोस्तों आगे जो होने वाला है उसे देखने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप भी अपने पापा को सुपर हीरो मानते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तभी अमीर बहन पहले ही घर के अंदर चली जाती है। आगे देखने के लिए पार्ट 2 कमेंट करिए। जय हिंद जय भारत।